तो हेलो गाइस, कैसे हो। आज हम फिर एक धमाकेदार वीडियो लेकर आ चुके हैं। तो ये है हमारा बग्गी रेस गेम। तो चलो गाइस फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं। तो हमने फटाफट से स्टार्ट कर दिया है, देख सकते हो भाई लोग आप। तो अब चलो, अब गाइस 1 2 3 गो। तो गाइस यहाँ पर रेस भी स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग अभी देख सकते हो गाइस। तो अभी मेरी जो बग्गी है जो 519-20 भगती है, अभी आप लोग देख सकते हो। तो मैंने सारी बग्गी पछेड़ दी है, लेकिन एक लास्ट की वो आगे चल रही है मेरी बग्गी से। तो मैं इस बग्गी को भी पीछे कर दूंगा, आप लोग देख सकते हो गाइस। तो फटाफट से मैंने इस बग्गी को भी पीछे कर दिया है, आप लोग देख सकते हो। तो चलो गाइस फटाफट से हमको कैसे करके जो रेस जीतना है। तो यह जो रेस है, जो हम यह रेस जीत जाएंगे तो इसमें हमको 13,000 रुपये मिलेंगे। तो चलो गाइस फटाफट से रेस जीतते हैं और 13,000 रुपये प्राप्त करते हैं। तो गाइस अभी मेरी बग्गी 519 भाग रही है, आप लोग देख सकते हो कितनी स्पीड में हमारी अभी बग्गी भाग रही है। आप लोग देखते जाओ गेम के, बढ़िया से मजे लो। आप लोग देख सकते हो गाइस कितनी खतरनाक, कितनी भयंकर हमारी बग्गी भाग रही है। हमारी बग्गी के लिए एक लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। आप लोग देख सकते हो गाइस कितनी तेज भाग रही है हमारी बग्गी, बिल्कुल देख सकते हो गाइस। जो टेड पे है, जो उसके जो टायर हैं गाइस, जो इतने खतरनाक तरीके से रह सकते हैं, आप लोग अंदाजा नहीं लगा सकते हो गाइस, देख सकते हो गाइस। तो हमको तो गाइस मुझे एक राउंड और लगाना है, इसके बाद मैं जीत जाऊंगा। तो चलो गाइस फटाफट से हम इस रेस को फटाफट से जीतते हैं। तो अभी देख सकते हो गाइस, अभी मेरी गाड़ी 419 पे पहुंची। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कितने खतरनाक से इसके टायर इसके इतनी खतरनाक गाइस। जो टेढ़ पर है, ये मोड़ है, और गाइस ये मोड़ आप तो देख सकते हो कितनी खतरनाक है। तो मेरी बग्गी अभी इस जाली में घर के सील में आ गई थी, आप लोग देख सकते हो गाइस। तो यहाँ पर ये पुल है, इतनी खतरनाक भाग रही है हमारी बग्गी, देख सकते हो गाइस। अभी देख सकते हो गाइस कितनी ओवर भाग रही है अभी हमारी बग्गी, देख सकते हो गाइस 519-20 की स्पीड में भाग रही है। तो चलो गाइस फटाफट से हम जीत के पास पहुंचते हैं और रेस कंप्लीट कर दें। तो चलो गाइस फटाफट से देख सकते हो गाइस कितनी स्पीड हमारी बग्गी अभी भाग रही है, आप लोग देख सकते हो गाइस। तो गाइस अभी जीत 5 किलोमीटर दूर और बची हुई है, आप लोग देख सकते हो। तो चलो गाइस 5 किलोमीटर और पार करते हैं और फटाफट से अपनी जीत का इनाम लेते हैं। तो गाइस हमको इनाम मिलेगा 13,000 रुपये। चलो गाइस तो फटाफट से हम चलते हैं। तो गाइस हम एक अगला वीडियो डालेंगे, उसमें हम 3 लाख की गाइस बग्गी कार खोलेंगे। तो गाइस वो बहुत भागती है। तो फाइनली हम जीत चुके हैं। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।